पता है हमारे नारुतो सीरीज में एक ऐसा मूवमेंट भी आता है जहाँ पर कुरामा नारुतो को रोस्ट कर देता है। वो देखने से पहले कमेंट पे जरूर बताना तुमने नारुतो देखना कब शुरू किया था। तो ये रहा वो वीडियो। वेलकम और थैंक यू। हम जिंचुरिकी और टेल बीस्ट की तरफ से। मैं तुमसे मिलना चाहता था नारुतो उजुमाकी। असल में अरे यार तुम मुझसे छोटे जवान और कमजोर लग रहे हो। जिंचुरिकी होना मुश्किल है, बड़ी तकलीफ हुई होगी रातों में। आगे तुमने क्या क्या नहीं सहा, और अब जरा अपनी तरफ देखो, तुम तो जिंदा भी नहीं लग रहे हैं। अफसोस की बात है न तुमने कभी अच्छी रामेन खाई है, ना ही कभी किसी लड़की को जब भी पाई है। तुमने भी किसी लड़की को पसंद नहीं किया नारुतो? मैं बहुत मशहूर था और मैं अजस्वी हूँ। तो अब तक सिर्फ सास्के को ही जब भी दिया है।